अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल एबी गोट जोन। भाई जो अलवर में है जाकिर गोट फार्म पे। अस्सलामुअलैकुम जाकिर भाई, वालेकुम सलाम। खैरियत से हैं? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। जाकिर भाई लास्ट टाइम आपकी वीडियो बनाई थी, कैसा रिस्पांस रहा उसका? अच्छा रहा। बढ़िया रहा। बढ़िया रहा। तो अब क्या क्या लाए हुए हो लोगों के लिए? बकरा ईद का सीजन नजदीक है, तकरीबन 40-42 दिन रह गए हैं, क्या ये माल है? देखो ना, बकरा सामने दिख रहा है ना। मैं क्या दिखाऊंगा। और कुर्बानी वाले मतलब भारी बकरे लेकर आए भारी हुए हो बकरा। माशाल्लाह, सारे लेवल वाले बकरे, अच्छे अच्छा खूबसूरत। बकरा, ठीक क्वालिटी है देखो। जाकिर भाई, आपके यहाँ कहीं बना हुआ बकरा है, पला हुआ माशाल्लाह? हाँ जी। ठीक है, कितने टाइम से आपके पास है? ये होगा 6 महीना। 6 महीने से आपके पास है। हाँ। खस्सी बच्चे हैं सारे जितने हम खासी। दिखा रहे हैं ना। हाँ जी। डिटेल क्या है जाकिर भाई इस बकरे की? इसकी 42 प्लस हाइट है। हाँ हाँ, 115 किलो वेट है। 115 किलो वेट पे है। कोई कहेगा तो काटा भी करा देंगे, कांटा भी वेट करा मशीन देंगे। भी है अपने पे, है हाँ ना। जी। सब चीज की डिटेल आपको हाँ। प्रॉपर मिल जाएगी भाइयों। हाँ। गुजरी बकरा है माशाल्लाह। और ये साथ में जो खड़े हैं, ये हजरत कौन है? ये अपना मिलने वाला दोस्त है, बम्बई से आया हुआ है। अच्छा, ये मुंबई से आए हुए हैं। भाई का नाम अरबाज। अरबाज। अरबाज भाई। तो अरबाज भाई, कैसे लगे आपको जाकिर भाई के बकरे? माशाल्लाह सब बकरे एकदम अच्छे फिट और फाइन है माशाल्लाह। बढ़िया है बकरे। अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, जो आपके हाथ में है माशाल्लाह जाकिर भाई, इसकी डिटेल बताइए पहले। ये की 39 हाइट है। हाँ हाँ, और 95-90 वजन है। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत बकरा है भाई। 6 दांत दांतों पे में है। दांतों में कितना है? 6 दांत पे। 6 दांत पे है। हाँ जी। ठीक है, बहुत खूबसूरत माशाल्लाह। कलर पैटर्न का बहुत प्यारा है जाकिर भाई बकरा। कलर एक नंबर ठीक फिटिंग है, में। दूसरी साइड से भी दिखा दो, एक मिनट कलर। ये देखो माशाल्लाह, दोनों तरफ से अलग कलर पैटर्न है बच्चे का, है ना माशाल्लाह। तो जाकिर भाई प्राइस ओपन करोगे, ऑन कॉल रखोगे? ऑन कॉल रख लेंगे। ऑन कॉल रखोगे। ठीक है, भारी जानवर है इस वजह से। हाँ। ठीक है, सब में हल्का बकरा अपने पे कितने वेट का है जाकिर भाई? 65-70 किलो। 65-70 किलो। ठीक हाँ। है जाकिर भाई, दो बच्चे दिखा रहे हो, कितने कितने वेट पर हैं दोनों? ये 60-65 किलो। ठीक है, और दांतों में कितने हैं? 4-2। 4 दांत है, एक दो दांत है ना। हाँ जी। खूबसूरत बच्चे हैं हाँ माशाल्लाह, जी खस्सी हैं। माशाल्लाह देखो। हाँ और खस्सी। केजी में कोई लेगा तो क्या रुपए किलो पड़ जाएगा? 500। पूरा नेट 500। ना कंपटीटिव कर देंगे मान सम्मान के लिए। कम बढ़ती कर लोगे मान सम्मान के लिए? इंशाल्लाह। ठीक है, और अगर कोई नग से लेना चाहेगा तो नग से नग भी से ले भी हो सकता है ना। जाएगा। और जैसे बड़े बकरे हैं तो उनका क्या रेट रहेगा किलो में? किलो में 650, 100 प्लस है जो। 650, जो 100 प्लस है ना। हाँ जी। और उससे नीचे जो है? 600, 550 जैसा भी बकरा है। आगे बकरे की सामने चौड़े से। कैटेगरी के हिसाब से, जैसे हाँ। 75-80 किलो का है तो उसका रेट अलग है। अलग ही रहेगा। 50-60 किलो का है उसका रेट अलग है। 100 हाँ। किलो पार है तो उसका रेट अलग अलग है अलग ना। है। हाँ जी। तो आप पलाई भी करते हो माशाल्लाह, पढ़ाई भी करते हैं इंशाल्लाह। है ना। पलाई सेटअप भी चला रखा था हाँ। माशाल्लाह। तो अच्छा रिजल्ट मिला पलाई में? हाँ पढ़ाई खिलाया हुआ बकरा है। दिखा दो भाई। ये पलाई पे आया हुआ है जाकिर भाई, हाँ कितने जी। वजन पे आया था ये? ये 60 किलो पाया। और अब कितने वजन पे? 115 किलो वजन है इसका। 115 किलो। कितने 115। महीने में? 6 महीना में। 6 महीने में हाँ जी। माशाल्लाह। बढ़िया बच्चा है भाई माशाल्लाह, देखो आप। तो ये सेल का है ये भी? हाँ ये भी सेल का है, पर वह लड़का पता नहीं बेचेगा कि नहीं बेचेगा। ठीक है, इसका है ये पलाई का। ठीक है, ठीक है। आपके जो जानवर है वो और दिखाइए ये जाकिर भाई पलाई मुझे। का है। ठीक है, बच्चा अच्छा है माशाल्लाह, और दिखाइए जाकिर भाई माशाल्लाह। की ये जोड़ी निकाली है, क्या डिटेल पर है जोड़ी? एक 100 से प्लस है। दोनों एक। 100 केजी प्लस है? हाँ ये कम है। अच्छा, ये वाला 95, कम है। 90, 95 है ये। ये 90-95 और ये हाँ। 100 केजी प्लस है ना। हाँ और 6-6 दांतों दांत में पे है। कितने हैं? 6-6 दांत पे है। 6-6 दांत में हैं दोनों बकरे। हाँ जी। ठीक है, तो जोड़ी का क्या रेट रहेगा इसका? ये फोन पे हो जाएगा। फोन पे ही? ठीक है जाकिर भाई, इनके प्राइस ऑन कॉल रहेंगे। हाँ अभी जी। आप पे प्रेजेंट में कितने बकरे हैं? है 30-40 बकरा है। 30-40 बकरे हैं, और माशाल्लाह आप पे कोटा भी खड़े हुए हैं। हाँ कोटा भी खड़ा है। 8-10 कोटा है, और सारे माशाल्लाह एक से एक जबरदस्त कोटा है ना। हाँ तो वो भी अगली वीडियो में बनाएंगे इंशाल्लाह बनाएंगे कोटा की। इंशाल्लाह। और जो बकरे हैं वो दिखाइए आप। जाकिर भाई, जैसे कि लोगों को वजन के हिसाब से चाहिए होता है कांटे में, हाँ तो जी। उसके लिए आपने बकरा निकाला है। ये कितने दांत पर है बकरा, पहले तो ये बताइए। ये 6 दांत पे है। हाँ ये हाँ, पूरा 8 होगा। ये पूरा 8 हो गया। जो आपके हाथ में, इसका वजन कितना है? ये 90-95 किलो। 90-95 किलो। और ये वाला? ये का 100 केजी होगा। ये 100 केजी है। ठीक है, तो ये क्या रुपए किलो में तोल देंगे? 550 फिक्स में है। 550 रुपये इंशाल्लाह। हाँ तो इसमें कुछ गुंजाइश है या फिक्स ही जी। इसमें रहेगा? गुंजाइश नहीं है। फिक्स ही है। फिक्स ही है। चलिए ठीक है। तो माशाल्लाह ये 550 रुपये केजी में आपको बकरे मिल जाएंगे इस तरीके के। 100 केजी के हैं हाँ दोनों बकरे। एक 100 केजी का है और ये एक कम है थोड़ा सा। ये थोड़ा बहुत कम है। ठीक है, बकरा इतने तक लग जाएगा आराम से, हाँ 100 जी। केजी है ना। और भी बकरे हैं अपने पे माशाल्लाह, चला तीस छोड़ चालीस दिया। बकरे, काफी सारे बकरे खड़े हुए माशाल्लाह। पंजाबी भी है जिसमें, गुजरी पंजाबी, ज्यादातर काम इसी में कर रहे हो जाकिर हाँ भाई, जी गुजरी इसमें ही कर पंजाबी रहा में, है हूँ। ना। और क्वालिटी में नहीं, तोतापुरी में नहीं, इसमें ही है। गोजरी ठीक है, बिट्टल है 2-4। ओके। फोन धर लीजिए मेरे। जाकिर भाई माशाल्लाह ये पंजाबी बकरा है, ये कितने वेट पे है? ये 105, 110 है। 105-110। दांतों में? दांतों में 8 है। दांतों में 8 है। और ये गुजरी? ये भी इतने वजन है, इसमें भी 108, 105। ठीक है, और दांतों में ये भी पूरा ही है? पूरा ही। ठीक है, तो ये दोनों किलो में है, नग में ही मिलेंगे? नग में मिलेगा। नग में ही मिलेंगे। हाँ जी। ठीक है,
बकरे अपने पे माशाल्लाह 30-40 अवेलेबल है, हाँ जी, तो जिस किसी को चाहिए आ सकता है आके अलवर ले में। सकते हैं। कहाँ, कौन सा गांव पड़ेगा अपना? ये धनोता धनोटा पड़ेगा। नंबर बता दीजिए मुझे अपना। 57 72 18 24 48। ठीक है, तो 12 महीने अपना काम रहता है, और अगर रहता है। कोई बल्क में भी उठाना चाहता है माल तो उठा उसको भी सकता है। दे देंगे, पर 50 पीस लेने पड़ेंगे, है ना? हाँ जी, जैसे कि आपने पिछली वीडियो में भी बताया था। हाँ जी, तो अगर किसी को हल्के बकरे भी चाहिए वो भी आप वो दिला मिल देंगे, जाएगा। भारी चाहिए वो भी दिला देंगे, जी, है ना? पैसा भी ले 12 लेंगे महीने सर। काम चालू रहता है अपना, हाँ, ऐसा नहीं है कि बकरीद बकरीद करते हाँ हैं। जी, पढ़ाई का भी काम है अपना। पलाई का भी रहता है, पलाई सेटअप अगर किसी को पलाई पे दिलवाना है आपके पास तो हाँ, पलाई पे भी पढ़ाई दिलवा कर सकता है सकते ना? हैं। ठीक है। तो भाई माशाल्लाह ये सारे कुर्बानी के लिए अवेलेबल है बकरे, और माल तो अभी और भी लाओगे सोजत वोजत का? हाँ, लाऊंगा इंशाल्लाह। एक माशाल्लाह जो आपके हाथ में है ये कितने वजन पे गुजरी? ये 100 प्लस है। 100 प्लस है। हाँ जी। एक जाकिर भाई दूसरी तरफ से कलर पैटर्न दिखाओ ना, उधर से और अच्छा है माशाल्लाह। ए बहन चोद। छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो। ठीक है, माशाल्लाह खूबसूरत कलर पैटर्न का। छोड़ना जाकिर भाई से, हाँ दिख जाएगा। कितने वजन पे? 100 प्लस है। 100 प्लस। और ये वाला दूसरा वाला? ये 90 85 किलो है। 90-85 किलो है। ठीक है, तो इनको जाकिर भाई अंदर कर देते हैं बकरों को, एक झलक सब बकरों पे पड़ जाएगी, ठीक है ना? आराम से बहन। है उठा दिया इसको।